عاصرا وذليلا وعينا فقد اسكنه ارزق طوعا وتمتعه فيها طريقا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد دعائے کریم اللہ اس جملہ مومنین و مومنات دے الاحسان عبادت شمار فرمائے آل محمد دی عزت عظمت صدقہ اتنے جتنے قدم اس سے تیرے پاک دی چل کے آئے ہو مالک ہر قدم دے بدلے اجر عظیم عطا فرمائے مومنین ملا خسین مومنین نے اس ذکر پاک کے جس حوالے نال بھی شرکت فرمائی ہے مالک سب دے توفیقات خیر اضافہ فرمائے جتنے مومنین علیلن صدقہ بیمار کربلا دا صدقہ اس بیمار امام دا جیسے کہیں دنیاوی مرض دے مریض نہ ہن غیرت دے مریض نہ خاص کر مالک محمد دانش بلال حسین باقر حسین کو صحت کلی عطا فرمائے اتنے مومنین بے اولاد چھوڑیاں عطا فرمائے بے روزگار مومنین کو روزگار مہیا فرمائے مالک سب صحیح معنی حقیقی آزادار سید الشہداء بنانے توفیق عطا فرمائے آزاداران دی خود حفاظت فرمائے حقیقی وارث تے ظہور وچ تاجیل فرما کوشش فرماؤ ان دعاؤں دی قبولیت واسطے صلوات باواز بلند سارے حضرات تلاوت فرما مجلس کی قبولیت اوپڑے مرحومین دے بلندی درجات واسطے کوشش فرماؤ صلوات بلند پڑھو سارے پڑھو والی زیارت ہو سی یہ ذرا مشکل ہو دی معصوم فرمیندر اگر چاہتے ہو تو اریا دعاواں درجہ قبولیت تک پہنچیں تک کثرت نال آل محمد دی ذات تے صلوات پڑھی کرو بابا اس دی ضرورت نہیں ہے بندران چھوڑ دے بالکل بالکل میرے واجب الاحترام تشریف رکھ دیو میرے کو پتہ ہے کہ اگر تو سب پڑھنا چاہو تو اس کو سہنے رنگ وچ بھی صلوات پڑھ سکدے ہو کوشش زندہ و سلامت رہو مالک تہاڈے حاجات پورے فرمائے آخری مرتبہ ایسا درود پڑھو کہ کربلا والے سب تے راضی ہو جائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات رضیت باللہ ربا و بالقرآن کتابا وبمحمد نبیا بلند صلوات وبالکعبۃ قبلا سلامت رہو میں تو سمجھا شاید تھکے تے گھبرائے بیٹھے ہو
ਜਿਹੜੇ ਸਮਝਣ ਤਕਰੀਬਨ ਅਕਸਰ ਭਾਈ ਸਮਝਣ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤਾ। ਤਮਾਮ ਖੁਤਬਾ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਖੁਤਬਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਹੈ, ਇਸਲਾਮ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਹੈ, ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ, ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਕਾਬਾ ਮੇਰਾ ਕਿਬਲਾ ਹੈ, ਅਲੀ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਔਰ ਵਲੀਉੱਲਾ। ਵਾਬਿਲ ਕਾਬਾ ਤੇ ਕਿਬਲਾ ਹਸਨੈਨ ਤੇ ਸਲਵਾ ਵਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਅਲਾ ਰਸੂਲ ਨਬੀ ਅਲ ਉਮੀ ਅਲ ਮੱਕੀ ਮਦਨੀ ਅਲ ਅਰਬੀ ਅਲ سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد کوشش کرو صلوات بآواز بلند پڑھو سارے حاضرات وعلى ابن عمه وكاشف غمه ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਗਏ। ਅਗਰ ਜੇ ਥੱਕਾ ਮੈਂ ਹੀ ਵਧਾ, ਮਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇਖ ਕੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੁਛ ਬੰਦੇ ਇਹ ਸੁੱਚੇ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋਵੇ ਵੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਅੱਜ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਚੱਕਰ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਹੈ। ਜੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਹੀ ਮੌਲਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਸੁਣਾਂ। الذي هو زينة المسجد والمنبر فات العهد والبدر والهنين والخيبر لعنت الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال رسول الاعظم صلى الله عليه واله وسلم ان الحسين مصباح الهدى
चुन नजात सलवात बावाज़े बुलंद तिलावत दुआ है मालिक इलाहजात इबादत शुमार फरमाए जितने जितने हाजात रखते हो इस जिक्र का सदका कोई मोमिन भी इस अजीम दरबार को खाली दामन वापस न जाए। हर मजलिस दुआ है वो अख कदें नहीं कहीं दुनिया के गम च न रोवे जी अख आले मुहम्मद की मसलूबियत वसती है। इज्जत माप वाजिब उल एहतराम सादात मोमिनीन करोड़ा हम उस मालिक के लम्बे चलते जिस खाले के दो जहान है एक मरतबा फिर साढ़े हिस्से ये अजीम जिक्र रखा जाहिरा जड़ा वक्त है उस जुद चम चतीके ही बाकी है मगर मैं तबर्रुकन एक जुमला अर्ज करके अच्छा मैं कल तुहाडी खिदमत गुजारिश कीता कि अलीन वलीउल्लाह पढ़ने वाले की बुनियाद दो चीज है एक कुरान है एक अल्लाह दे नबी का फरमान है। यह भी जिमनन में गुजारिश कीता कि कुरान मुर्दे वास्ते नहीं आया बल्कि कुरान जिंदा की हिदायत वास्ते आया है। तुस खबरां दे तां नहीं पाए मैं गुजारिश कीता कि मासूम फरमेंदे नगर जांदे हो हर किस्म की रूहानी और जिस्मानी बीमारी तो शिफा हासिल करो तो कुरान की तिलावत करो और अगर चाहते हो तुहाडे घर नूरानी होवे घर मुनव्वर होवे घर रोशन होवे जाहिर ही अच्छा घर होना अल्लाह की एक नेमत है। पिछले जमाना थोड़ा जि अगर बाजिए चाहो तो बिल्कुल सीधे सादे घर लोगों के कच्चे मकान अजकल तो अलहमदुल्ला देहात भी चले जाओ तो बड़िया बड़िया कोठियां अच्छी बात है दीदी इस्लाम मना नहीं करेगा नेमत खुदा है अच्छा खुला वड्डा घर हो बड़ा और जाहिर जदे घर बनवेंदे हो फिर अजकल अपनी मर्जी नाल भी नहीं बनवेंदे इंजीनियर को बुलाओ इंजीनियर लक्षा देसी एक देसी ये पास नहीं दूसरा ये भी घर वाले राजी नहीं किचन सही मौके पे नहीं टीवी लाउंज हाँ जी ये सही जगह पे नहीं बहरहाल दो त्रे नक्शे बन सन उस तो बाद असमझ के ओके करना है भाई हूँ साडा ये घर ठीक है जब साडा घर मुकम्मल हो गए यानी तामीरात छप हो गई है बात असा सदे ने है बिजली वाले नो लाइटिंग वाले नो आओ मेरे घर की वेयरिंग करो मेरा घर ऐसा बना ऐसी लाइटिंग करके मेरा घर नूरानी लगे नींद नहीं पी आती तो आपको हाँ जी रोशन लगे अंधेरा ना होवे रात होवे ते दिन होवे दिन ही दिन लगे तो मेरे बुजुर्गो भाईओ फिर कोशिश करें दे इतना बल्ब ला इतना फानूस ला इतना ग्लोब ला इतना बड़ी सर्च लाइट ला तुहाडी धरती ते मुख्तार सखी अमीर गरीब वास्ते एक अजीम अमल गुजारिश करना चाहते नबियां दे सरदार सादिक नबी फरमाते हैं ओ मेरा कलमा गो ओ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़न वाला अगर चाहने न घर मुनव्वर होवे घर नूरानी होवे घर रोशन होवे फिर बल्ब लावण दी जरूरत नहीं फानूस लावण दी जरूरत नहीं ग्लोब लावण दी जरूरत नहीं बल्कि सरकार फरमाते हैं बेतिलावतिल कुरान अपने घर को मुनव्वर करो कुरान दी तिलावत ना जज़ाक अल्लाह दूजे करो बोलो हैदरी जिंद
रहो, सलामत रहो भैया, बादशाह तो रहो भैया, अमीर भी है, झोपड़ी क्यों नहीं। अल्लाह के नजदीक उस बंगले तू वो झोपड़ी ज्यादा मोहतरम है जिससे सुबह सुबह कुरान की तिलावत होवे। हाँ हाँ, मेरे को इतना वक्त नहीं, मैं ज्यादा तफसील बनया। फिर मेरे बुजुर्गों भाइयों में गुजारिश की था, कुरान पढ़ना काफी नहीं, समझना जरूरी है। इस वास्ते के बहुत सारे लोग ऐसे मालिक फरमाते रूप बताल कुरान वल कुरान यल आना, कुरान पढ़ते हैं तो कुरान उन्होंने उत्ते लानत करें, कुरान पढ़ते भी हैं जिमले दी ते कुरान लानत करें दे। चलो एक जुमला था अजय को चेहरे में को मुझे लगते बिन शायद मुख्तार सख्सी तो थोड़े दूर हो बैठे, दिल मेरे करीब हो, मैं अपने मकसद तक पहुंचा। कुछ लोग आते मैं कुरान बड़ा जानता, मैं कुरान बड़ा समझता, जी मैं कुरान मैं जानता, कोई जानता ही नहीं। हर किस्म का तर्जमा मेरे खारे चे, हर किस्म की तफसीर मेरे खारे चे, मैं आता हूं ना मेरा मुसलमान भाई, पूरा कुरान समझना दूर की बात है, तू तो बेद नुकता ही नहीं समझा, बेद नुकता समझे हा दुश्मन अली सोना मोहब्बत आला इज्तमाई नारा आखरी बंदे तक जाइए, बोलो हैदरी। कुरान पढ़ना काफी नहीं बल्कि समझना जरूरी है। और यह तवज्जो है, यह तवज्जो मेरे मौला भाई जान अमीरुल मोमिनीन, मैदान जंग चाहे एक दुश्मन सामने भी गुजर रहा, कुरान वेला पढ़ते कुरान ये आखिरी पारा सूरह अम्मा या तसालूम दी तिलावत वेला करेंगे। और एक अजीम अमल ही है, जेड़ा बंदा हज का मुतमन्नी है ना, हज का ख्वाहिशमंद है, मासूम फरमाते यो जेड़े तीसवें पारे ते पहला अम्मा या तसालूम है, इसकी तिलावत शुरू कर दे, अल्लाह उसे साल ते को अल्लाह दे घर दा हज नसीब अता करे। हाँ हाँ, पढ़ना शुरू कर दे कुरान में, पढ़ते अम्मा यतसालून अन नबअल अजीम। मेरे बोल अमीर मोमिनीन फरमाते ठहर जा, रुक गए दुश्मन। मतलब फरमाते के वादा पढ़ता है, आदे कुरान वादा पढ़ा, मतलब फरमाते पता ही है क्या वादा आ गई भाई, क्या बता दे मतलब जानना है, तर्जमा जानना है, तफसीर जानना है, आदे नहीं मसा को सिर्फ हुक्म सिर्फ पढ़ी जाओ। हाँ जी, पता कोई नहीं समझदा, मैं कोई नहीं, माला फरमेंदन हो अपने खुदा, कुरान पढ़ते तो नाल तर्जमा ही पढ़िया कर, तफसीर ही पढ़िया कर, ये जरा कुरान में तो पढ़ने अम्मा या तसालूना अन नबअल अजीम, इसका मतलब ये है कि मालिक फरमेंदे कियामत दे दिन एक अजीम खबर दे बारे सवाल हो सी, एक अजीम खबर दे बारे सवाल हो सी, केड़ा बंदा जरा लुत्फ न कर सी, एक अजीम खबर दे बारे सवाल हो सी, मेरे मौला फरमेंदन अपने खुदा ते कोई शर्म नहीं आती, कुरान भी पढ़ता बताई, कुरान की आयत दे मिसाक नाल जंग करेगा बताई। जिंदो सलामत रहो भी बादशाह रहो, बोला खुश रहो। कुरान पढ़ना काफी नहीं मगर पढ़ना पहला मरहला पढ़न दे, मैं गुजारिश की था कल कुरान पढ़ना शुरू तक कर, एक मरतबा शुरू कर, अगर इख्तिताम तक पहुंचावना उस मालिक तक का। मैं कल भी इशारा किया था ढेर सारे नवे चेहरे, और इस वास्ते कुरान जरूरी है समझना, कुरान समझ आया तो अहले बैत समझ आ सके भाई, कुरान समझ आया तो उन्हें अमर समझ आ सके, कुरान ही समझना आया ते वक्त तो आपको पता है आजकल के हालात, दुश्मन कोशिश की थी है कि सारे नु हिक्का जिया बना दे, हिको जिया बना दे ओ। ना हिको जै पढ़ नहीं सकते, इस वास्ते कि अल्लाह का फैसला कुछ तक कियामत तक कुछ लोगों ते लानत वसनी है, कुछ लोगों ते रहमत वसनी है। हाँ हाँ, अल्लाह का फैसला है,
और कुछ लोग आदन जी मेरे अनसुनत भाई भी तशरीफ फरमाओ। मैं बारह पूरे पाकिस्तान के सारे गुजारिश कीते, दुश्मन की साजिश है, दुश्मन ने मुसलमान के टुकड़े करने की कोशिश की है, उन्हें इल्जाम लैन शिया कौम थे अली और वलीउल्लाह पढ़ने वाले थे, अजीब लोग शिया लोग जी सहाबा को नहीं मने थे, सहाबा को बुरा भला आदर। मैं तो पूरे पाकिस्तान के इत्तेहाद का पैगाम पहुंचाए, मैं के मेरा मुसलमान भाई लानती है बंदा जरा सहाबा को ना मने, बेगैरत है वो इंसान जरा सहाबा को बुरा भला आके, ऐसा कभी भी सहाबा को बुरा भला नहीं आते, मगर इतना जरूर कहते हैं सहाबी को सहाबी मनन तो पहले कि आया इस सहाबी की सहाबियत पे बतूल की मोहर भी है कि नहीं है। घबरा गए हो और एक जुमला के मैं बिल्कुल खत्म करने का, मेरे बुजुर्गों भाई और कुछ लोग जरूरत इन बातों की अजकल मिंबर पे इत्तेहाद दी बातों की बड़ी कोशिश की गई है, क्यों आखे नहीं यज़ीद को रज़ी अल्लाह शर्म नहीं आती, दीन बचावन वाले को भी रज़ी अल्लाह, दीन दे काबा ठामन वाले को भी रज़ी अल्लाह। वजह क्या है कि सारे नो मिला दियो हिको जाए हो बजन, अहले बैत भी उहे असहाब भी उहे, अहले बैत भी उहे असहाब भी है, तो आले चेहरे देख के मेरा दिल बन गए, पूरे अशरे दा मौजू है, एक जुमले च फर गुजारिश करना चाहना जी इजाजत दियो, असहाब कौन है ते अहले बैत कौन है, असहाब कौन करीमो तो जुमला गुजारिश करा, असहाब कौन है ते अहले बैत कौन है, मेरे बुजुर्गो भाइयों असहाब वो हैं जिन्हें मोहम्मद के दरवाजे ते रुकवे दे, अहले जो है मैं जान करके स्पीड तेज रखी, जो टाइम थोड़े ते ढेर गुजारिश आदर्श करा, तू खबर आ गयो एक सलावत पढ़ो समझा मुतमईन बैठे वाले मोहम्मद ईशान के सारे हजरत, कुरान पढ़ से सते को पत्तल लग सी दरूद वाले को, हमें अपने मौजू है जा कुरान पढ़ से सा इल्म हो सी किन्ना ते अल्लाह दरूद भेजेंदे, वैसे तो हर कोई दीन दा ठेकेदार है, मैं बड़ा चंगा मुसलमान आते फुलां काफिर है, मैं चंगा मुसलमान आते फुलां काफिर है, मुसलमान का पता है भी मुसलमान है कौन, मालिक फरमाते इंदल्लाह व मलाइकातुहु यसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लजीन आमनु सल्लू अलैहि व सल्लमु तस्लीमा, बुलंद सलावत अहले बैत की शान पे दिला, अहले बैत कौन है जिन्हें देते अल्लाह भी दरूद भेजे, अल्लाह दे मलाइक भी दरूद भेजन, घबरा गए हो अल्लाह भी दरूद भेजें दे, ऐसा दरवाजा खुलन लग गए मजलिस जन्नत बन बंजरी ने, अल्लाह भी दरूद भेजें दे, अल्लाह दे मलाइक भी दरूद भेजें दे, जिहड़े पिछले भाई बैठे हो अहले इस्लाम कलमा गो भाइयां इचो कोई मेरे को एक मसलक ऐसा लिखा, कोई एक गिरोह ऐसा लिखा जिहड़ा नमाज पढ़े नमाज च दरूद न पढ़े तो उसकी नमाज हो जाए, भाई नमाज पढ़े नमाज च दरूद न पढ़े कोई है ऐसा, ये भाई गल है बुजुर्गो दरूद का तरीका मुख्तलिफ है, असर किवें पढ़ते अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, सारे मुसलमान भाई किवें पढ़ते हैं अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद, कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, मगर याद रखो नमाज च दरूद ही उहो पढ़दे जिहड़ा नमाज ही पढ़दा होवे, हां ते जिहड़ा नमाज ही ना पढ़दा होवे, हां जी सोचेंदे पे हो सब मौल साहब कोल माफी कोल नहीं, तू सदा सारे नमाजी बैठे हो माशाल्लाह, भी एक बंदे तू किसी बंदे पूछा तू नमाज पढ़ते ही अगे पढ़ता अगे केड़ी केड़ी अगे नमाज पढ़ता हूं आठ की खाट की और 360 की, कहिंदा की मतलब करे आठ की जुम्मे ते जुम्मे है खाट की अगे नमाज जनाजा ही पढ़ता
360 की अगे अल्लाह तौफीक देवे दा साल च ईद ही पड़ जाए तुहाडी गल नहीं सारे इलाके की गल है तुसा तो माशाल्लाह सारे नमाजी बैठे हो ते जिहड़े जुम्मे दे दिन भी आंदे ना पूरा हफ्ता मस्जिद वीरान नाराज नहीं होमरे पैगाम पहुंच जाए जमाना तक पूरा हफ्ता मस्जिद वीरान मौलाना साहब बेचारा कल्ला खड़े हुसैन ही मातम करते सुते पे मैं सारी रात जब मातम की थी आंख नहीं खुली दो रकात नहीं पढ़ी तो क्या होया मालिक फरमाते पूरी रात इबादत की थी अगर सुबह की दो रकात नहीं पढ़ी मालिक फरमाते इबादत चा दे दे मुंह ते मार अगर कोई मुस्तहबी अमल रुकावट भी अपने वाजिब तू इस्लाम ने मना किया है जुम्मे दिन टोपी पाती सबसे पहले अगली अगली सफर नाराज होंदे पर तो बस करा हां जी टोपी पा के ओ सफा चिरिंदा होया जना पिछू आखड़े मौल साहब दे पिछू ते अल्लाह ना करे कि मौल साहब 5 मिनट लेट थी वने मौलवी है वो पता नहीं नमाज दे टाइम दा पता नहीं पूरा हफ्ता दा तू कहना हां मैं भाई पूरा हफ्ता दा मौलवी साहब पिटेंदा रही हो या मस्जिद नहीं आया जुम्मे दिन विके होना है जुम्मे दिन भी भाई रुक यार अजा जुम्मे को बड़ी देर है अजा तो मौलवी साहब तकरीर खड़ा करेंगे हो खुतबा खड़ा पड़ता हो ओ ठीक है एक बजे तकबीरतुल इहराम मौल से बाक्सन एक पैगाम पहुंचा जाना तकबीरतुल इहराम बाक्सन से बत बन के नमाज चरबे से जीवे जुम्मे का सलाम फेरे हो गया न मुसाफा न तस्बी न दुआ हाँ जी जीवे बंदा उठते ना आवाज कुदरत आती है ओ मेरे मलैका नमाज जाओ ते इस बंदे दे मुंह ते मारो ये क्या समझते मैं दे सजदे दा मोहताज हाँ हाँ मैं दी तस्बीह दा मोहताज हाँ इंदे सुबहान रब्बी अल आला आखण नाल मेरा मकाम बुलंद होवेंदे सुबहान रब्बी अल अजीम आखण नाल मेरी शान बुलंद होवेंदी है केड़ा बंदे जड़ा इस जुमले ते लुत्फ ना गिनसी और मेरे हक के दुआ ना फरमे सी आखिरी बंदे तक हाथ तले ना होवे कुल्ले ईमान दा ना बावा दे बुलंद जाओ हैदरी हां ए तां एक बहाना है मैं तो सजा इस वास्ते आ एक मर्तबा सर को झुका मैं तो कुछ मांग मैं तेको अता कर मेरे जवान भाई चलो तू चलो की मिंबर दी कसम मैं कोई मजलिस से पढ़ाई नहीं बैठा मैं में पढ़नी है एक लम्हा लगते इंसान को इंसान बनर वास्ते सोना जो माहौल बन गया जिंदगी मौत का पता कोई नहीं एक शख्स है चोर चोर एक दिन प्रोग्राम बनाया कि मेरा बेनाम है बादशाह के घरों चोरी कर बादशाह की छत मगर बहन नाल बन बैठे सुजी तो इं बैठे कि सामने से मैं चोरी कर यदि मैं उनसे सुनता बैठा बादशाह तो उसकी बीवी मलका आपस में हाल अहवाल बैठे कर मलका देखिया दे बादशाह अल्लाह ते को बादशाह बनाए सल्तनत दी है मुल्क अता की अल्लाह ते को एक बेटी अता की तू तो रिश्ता ही नहीं कर सकता आदे के करा मेरी मजबूरी है जैसा बच्चा मैं चाहता वैसा मिलता नहीं पी इसकी जो जाकर लगी कैसा बच्चा चाहता यदि मैं चाहता बेशक बादशाह चंगे बादशाह भी होते हैं आखन लगा मैं चाहना अपनी बेटी का अक्द उस जवान नाल करना जिहड़ा अल्लाह का महबूब तरीन शख्स हो दुनिया च महबूब नहीं अल्लाह के नजदीक महबूब अच्छा वो अदिया तरीका मैं दसे नहीं अमल दू चा करते मसला हल है अगे वो किवें अगे कल सुबह का टाइम हो सी ना सुबह नमाज का अपने गुलाम को भेज अल्लाह के घर मस्जिद जिहड़ा बंदा सब तो पहले आवे ना उस नाल अपनी बेटी का निकाह कर चुका हाँ जी ये आदे मैं सुनता बैठा
मैं छत तो लहना शुरू की थे। कम बन गया अजी मैं बन के बह गई हाँ। देखो एक लम्हे जिंदगी बदलती पी है आके बह गई मुसल्ले पे सुबह का टाइम होया गुलाम आया आबेद अल्लाह का बंदा बादशाह बुलाया ना लेके हाजी साहब बादशाह की खिदमत पहुंचे बादशाह को नवाओ दवाओ अच्छा लिबास पवाओ अच्छा लिबास पवा के साफ सुथरा बना के सामने आ बैठा है बादशाह ने क्या दे अपने खुदा तू चूंकि अल्लाह का महबूब बंदा ही मैं चाहता अपनी बेटी का रिश्ता ही ते को देवा ते अधी सल्तनत ही देवा तो आपको नींद तो नहीं आ गई जिंदा सलामत रहो बुजुर्गो बेटी का रिश्ता भी देवा अधी सल्तनत भी देवा केड़ा बंदा है जरा लुत्फ न गिनसी और मेरे हक च दुआ न करे नाराजी मेरा जवान भाई बादशाह दे क्या दे देखो मंजूर है आदे ना मंजूर वाह भाई वाह ना मंजूर अच्छा बादशाह दे अगर अधी सल्तनत दे राजी नहीं मैं बेटी का रिश्ता ही देना ते पूरी सल्तनत ही देना बादशाह दे ते को मंजूर है आधे ना मंजूर आधे अजीब इंसान है बेटी का रिश्ता ही मिलते पूरी हुकूमत ही मिलती है ना मंजूर क्यों दे क्या दे अब दे खुदा बेशक तू बादशाह है मैं सुजीदा है पिया चाहे किसे लालच वास्ते इबादत करने की कोशिश की थी जदा अल्लाह इतना कुछ अता कर सकते जदा मैं हकीकी इबादत करे सा अल्लाह जाने अल्लाह क्या क्या अता करे सा पिछले बंदे जरा ठंडे हो गए सलवात पढ़ो आखिरी बंदे तक मिला के सारे हजरात को पता मेरा भी हां हां वाकई करबला का कोई मकसद है कोई हदफ है मौला कुर्बानी इस वास्ते नहीं दी थी मेरे बाद बड़े जो तमा हुसैन जुलूस हुसैन मजमे हुसैन नजर नियाजा हुसैन यह मौला का मकसद अगर मैं सिर्फ करबला ते रुक गया और मौला ते मिक्स मकसद हदफ को मैं जारी न रखा मैं मुजरिम अजीब हालात है इतना वक्त नहीं मैं कुछ गुजारिश आदर करा फुरुए दिन कितने बोलो दस ये दस सिर्फ मौलवियों वास्ते द्वारे वास्ते अठ हां ये आमर बिल मारूफ ते नहीं अनिल मुनकर मौलवियों वास्ते है ओ बाबा जेड़ा बाप घर अपने बाल को नेकी दा हुक्म ही नहीं दे सकता बुराई तो रोक ही नहीं सकता वो बाप कैसा है नाराज हो गई अभी गाली रुखियां हो गई ने बहरहाल मुख्तसर गाली चुगा ली है तो मैं गुजारिश कर छोड़े दरूद कोई एक बंदा दिखा जेड़ा नमाज पढ़े नमाज च दरूद न पढ़े तो उनकी नमाज हो बनी मैं गुजारिश करेंगे भैया दरूद का तरीका مختلف اس تو مراد حسن تے حسین ہو دین جدا دین آل ابراہیم اس تو مراد جناب عبداللہ تے ابو طالب ہو دین مسلمان تے کو شرم نہیں آتی نماز اچ درود ہی پڑھدا کھڑے بات اے یادا کھڑے علی دا بابا تا مسلمان ہی کوئی نہ ہو حیدری ہاں ہاں کدی شجرا پڑھتا سی اپنے نبی دا تاریخ دا مطالعہ کرتا سی او آل محمد ہن کون او آل ابراہیم ہن کون حضرت ابراہیم ابراہیم تو اسماعیل اسماعیل تو کیدار کیدار تو حملہ حملہ تو حمص حمص تو عدنان عدنان تو ماد ماد تو کنانا کنانا تو فہر فہر تو غالب غالب تو لوئی لوئی تو قاب قاب تو مرہ مرہ تو قصیب قصیب تو عبد مناف تو حاشم
जिंदा सलामत तुहारी हयाती दराज कौन है नहले बैत जिन्हां दे उत्ते नमाज च दरूद पढ़ी ले खत्म बिया जिन्हां दे उत्ते नमाज च दरूद पढ़ी ले वाकई करबला दा सबब दा तौफ पता है ना सबब क्या है बयात यजीद ने बयात दा मुतालबा कीता कहें तू जिन्दे उत्ते नमाज च दरूद भी पढ़ता हा मेरा जवान भाई लुत्फ कितना गिन से जुमले थे जिन्दे उत्ते दरूद पढ़ींदे ना उन्तू बयात मंगींदी नहीं उन्दी बयात करींदी है उन्दी बयात करींदी है और करोड़ा लोग यजीद दे हाथ ते बयात कर चुके हन यजीद चांदा बयात करे तो हुसैन इब्न अली क्यों इस वास्ते कि बदबख्त जानदा दीन दे वारिस दा नाम हुसैन है तो सल्लत भगी दे मौला तो जिंदा सलामत रखे कंजूसी न करा अल्लामा मौदूदी को तो जान ले अहले सुन्नत दे मुफस्सिर कुरान अल्लामा मौदूदी तो केड़ा बंदा हुसैन है जेड़ा लुत्फ ने गिनसी अल्लामा मौदूदी तो किसे बंदे पूछ अल्लामा जी ए जना सारे लोगों ने यजीद दी बयात कर खिती है तब तो हुसैन क्यों न कीती अल्लामा मौदूदी फरमाते हैं तेरा दिमाग चच थी के ते को सवाल करण दा पता ही नहीं तमीज ही नहीं शऊर ही नहीं इल्म ही नहीं सवाल तो ही करना चाहिए जदा हुसैन न कीती बल बिना क्यों कीती हां उमे तो हर कोई दीन दा ठेकेदार बन गए हर कोई दीन दा ठेकेदार अल्लाह न करे कहीं घर को भा लग बन तुस सारे बचो ना सब तो पहले वो उठी सी जिंदा घर हो सी क्या बात है तुम्हारी मार्फत दी क्या बात है तुम्हारी आजादारी दी शाला दुनिया का कोई गम ना देखो हर रख बस पई है पहले वो उठी सी बाबा जिंदा घर हो सी ते नाल कोई पांच सात साल का बच्चा ही बैठा हो आदे आओ यारो सारे घर को भा लग गई जिना है कीती है दुनिया का कोई गम ना देखो किबला शाह जी ते अल्लाह ना करे परदे च कोई पर्दादार भी सुन दी बैठी हो जो मेरे घर को भा लग गई है रब्बे अकबर दी कसम चादर नहीं संभल दी जिद्दी नहीं पेंदी भज पौंदी है बीबियों साढ़े घर को भा लग गई है मुसलमान हर कोई जो दीन दा ठेकेदार बन गए बलते कदें ये सोचे रुलियां सिर्फ अली दियां धियां क्यों हो वाह भाई वाह वाह भाई वाह क्या बात है भाई क्या बात है भी तुम्हारी आजादारी दी भी बड़े मसाइब दे आशक लोग जी हाथ ना बन लो जी बुजुर्गो मैं लग दफा ये जुमला वद आख लेना अल्लाह तुम्हारी है कबूल करे भाई जना हर कोई दीन दा ठेकेदार बन गए बद रुलियां सिर्फ अली दियां धियां क्यों है ये जितने बैठे हो ना जिन्हें है कीती है ये वड्डी सहन दियां दुआवां दा नतीजा हो ये मेरी ओ मजलूमा सहन है रोवण वाला हर कहीं भी जान मरण तो बाद दुखां तो छुट वेंदी है अगर मरण तो बाद भी दुखां तो नहीं छुटती तो मां हुसैन भी नहीं छुटती अल्लाह तेरे परदे सलामत रखे जड़ी आज भी कब्र च चैन नाल समदी नहीं एक खाते च हसन दा कफन च चेंदी है दूजे हाथ च हुसैन दा चोला च चेंदी है ते रो रो के आदी है मेरा अल्लाह मेरे पुत्रां दा जुर्म केड़ा हा मरहबा मरहबा अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह भाई अल्लाह तुम्हारी हयाती करे भाई पर जी आइए भी जने मेरे आंख सोझल जाना आवे सी बस रोमन वाले मातमियो दुआवां दा नतीजा हो शायद किसी बंदे दी तवज्जो अजा सजे खंबे होवे तुसा आंख सो ओ कीवे रोमन वाले अजा मेरे मौला हुसैन दी जाहिरी दुनिया च तशरीफ नहीं गिर आए आलमीन दी रहमत घर रहे धी को रोंदा दिखे सैयदा फातिमा रोंदे क्यों हो बाबा ये जरा बच्चा कुछ अरसे बाद इस दुनिया पे आमन वाला है ना
तन्हाई दे आलम च खुद भी रोंदे मी कोई रोंदे वैन कर करके रोंदे पहला वैन करें दे आना अतशान उन अम्मा में को दस खा गई है कोई अमीर बंदा है जब भी है नहीं निकली अम्मा मे को दस खा गई है बीबी रो के आदे बाबा दूछा वैन करें दे रो रो के आदे आना और यान उन अम्मा मेरा कफन कोई नहीं वाह भाई वाह वाह भाई वाह हयाती दराद भाई जरे मातम करें दे भाई त्रीजा जुमला आखा जो आखरी बंदे तक मुकान मुकम्मल हो जाए पहला वैन अम्मा मे को दस खा गई है कोशिश करी तेरी है निकले दूजा वैन अम्मा मेरा कफन कोई नहीं ओ सिला के दिन रम दे लजादारो त्रीजा वैन इयो समा कीते नबी जान गए बदूल सैन जान गई है पहला वैन बद पियादा अम्मा मे को दस खा गई है दूजा वैन अम्मा मेरा कफन कोई नहीं त्रीजा वैन करके आदे आना सोह कानून अम्मा मेरी पसलियां त्रुट गई है मरहबा मरहबा कूकां बुलंद हो मिट्टी में मेरी सैन चाहती है करबला सदा जाए अल्लाह के नबी फरमाए ज़हरा जी क़िबला जी ना खुद रो माफी मांग के अगले जुमले तेरे रोवन दे दाता ना खुद रो ना मे को रोवा इहो तेरा बेटा करबला दी सरजमीन ते त्रै दिन दा भुखा ते तसा मरीद हो जाए क्यों बाबा तुसा ना हो सो फरमाया ना अली ना होसन फरमाया ना मैं बतूल ही ना होसा फरमाया ना मैं गुजारिश कीते बीबी दे दुआवां दा नतीजा हो ते मेरी सैन रो के आदी बाबा बत मेरे हुसैन को रोसी कौन अल्लाह दे नबी फरमाए ना घबरा मेरा बचड़ा अल्लाह एक मखलूक पैदा करे सी जेने मर्द तेरे मर्दा गुरो सैन जेदियां पर्दादार तेरी ज़ैनब दे बुरके गुरो सैन मेरी सैन दी आवाज आंदी है बाबा वत मैं भी वादा करे निया उस वक्त तक जन्नत न वेसा जब तक मेरे हुसैन दे रोवण आवे मरहबा मरहबा आज शर्म करके नहीं रोना भाई शर्म करके नहीं रोना जे को रोवण ना आवे बेशक मजलिस उठ जाए अल्लाह जाने केंदे पासे नाल बीमार रत बैठा रोंदा होवे ओ इस वास्ते के अठवीं सरकार फरमाइंदे ने यबना शबीब इन कुन तबा की अमले शय इन फब के लिल हुसैन इब्ने शबीब अगर करी रोमन दे दिल पानी बनी ना बल कहीं दुनिया दे गम च न रोना कर कदे दुनिया दे गम च न रुन्ना कर मेरे दादे हुसैन दी गुरबत ते रुन्ना कर केड़ा बंदा जेड़ा सीने ते हाथ न मरे सी अठवें इमाम दी ढाड़ निकल गई है रोक फरमाने इस वास्ते के सोपे हाल हुसैनो कमा युज़बहुल कबश मेरे मौला फरमाने ज़ालिमा मेरे दादे को इने मारा जी में लोग हैवाना को मरे रो रो मरहबा मरहबा आज रखो मल्लाह जी जवान नो जी जी ये तो करबला बन गई है भाई हक अदा कर दिता नबी अजादारी दा जी बुजुर्गो अल्लाह तुम्हारी हयाती करे जी बाबा जी मैं लग दफा आख दे मैं लग दफा इस वास्ते के मेरे दादे हुसैन नो जालमा ईमे मारे जी में लोग हैवाना को लोहे ते लकड़ियां नाल मरे बस रोमन वाला कल्हा रह गए सहारा दा बचड़ा इंसानी फितरत थक बजना नहीं मेरे इल्म च कितने बजे दी मजलिस शुरू हुए तुसा थक गए हो मगर पानी तो पी के आयो खाना तो खा के आयो मैं ओदी मुसीबत बे तो बरदा जेड़ा सारा दी कल्ले की कतर लाशा ते नारी है अकबर जावे हाय आवाज आ मेरी कासिम रह गई कासिम नो वने हाय या जहरा बस रोमन वाले जालिम करीब है हुसैन दुआ मंगी करो हुन साखिनो ते वाले मिलके मातम करो हुसैन तेरे बेटे मारे गए वीर मारे गए मेहमान कुस गए हुन वक्त ते बैत कर गए रोमन वाला बैत दा नाम आया जहरा दे चंद को जला लाया मेरे मौला फरमाने नो जालमो अपनी फौजां संभालो अकबर दी मौत दा मारा हमला करें बाबे रोमन वाला ए शबीए जुलजना है ना
असा कोई बेवकूफ नहीं जो शबीया बने ने है जुल जना बने ने है वफा ता देखो जानवर दी रोंदे ही वास्ते है नाने दी उम्मत जो नहीं सुनाता जुल जना दे करीब आखड़े घोड़ा घोड़ा मैं जानदा तू भूखा भी है तस्सा भी है मैं दुश्मन नाल हुण तेरी सदा करबला जाए बतूर राजी हो जाए दुश्मन नाल वादा कर बैठा मेरा साथ दे से ओ मैं तुम्हें तेरा हक बनवा वेण करन दा घोड़ा अपनी बोलिए जादे मौला एक दफा तलवार चा के मेरी जीन ते सजदा सही तेरी तलवार दे नाल नाल हमला न करा मैं चादर ज़हरा ते जौ ही नहीं खावे ओ जेड़ी मैं को जौ खावा के आ जाई मेरे पुत्र को कल्हा न छोड़े मरहबा हक अदा कीता ने भाई जी बुजुर्ग को माफी मंग के वक्त नहीं रह गया माफी मंग के अगले जुमले तुम्हारे मातम दे दादे बस रोमन बाला जुल जना होते आए बारह मील तक फौजों को दौड़ाया या अचानक एक हथ आया कौन है आवाज आई हुसैन सुजान मैं तेरी मां बकिया छोड़ जे कोई रोमन नहीं आता वो मजले से जाया ही नहीं अम्मा राजी है मेरी सैन की आवाज आती है हुसैन तब बापे की शुजात दिखाई अगर मां को राजी करना ही ना घोड़ा मोड़ जिस जगह ते तै सजदा करना है मैं जहरा आप साफ कर रही हूं बस रोमन वाला हुसैन मां का आखा मन के घोड़ा मोड़े लह बैठे अकबर का गरीब बाबा हुण ऐलान होया माफी देसो जिहड़े खासकर सैयद बैठे हो मौला दी मजलूमियत ते पर्दा पावना जुल्म है मगर ये जुमला मैं अक्सर पढ़ता नहीं मेरा दिल बन गया अज पढ़ छोड़ा या ऐलान हो जाए जिहड़ा जुल्म ज्यादा करे सी वो इनाम भी ज्यादा गिन सी रोवन वाला ऐलान दा होमना हा या छे जालिम निकले ने पहला बेगैरत सामने आ खड़े हुसैन हुसैन और रोमन ना भी गुनाह भी माफी मंगे हुसैन हुसैन मासूमा दे तस्से बाबे सर बुलंद कीते इस बेगैरत वजनी पत्थर जाके हुसैन की पेशानी च मारे रोमन बजा अकबर दा बाबा खून साफ बेटा करेंदा बे बेगैरत नेजा मारे पासे च लगे माफी दिवाए अल्लाह दे ना दे माफी मंगे अगला जुमला हर बंदा सिर दा पुरसा दे इस जुमले ते किबला शाही पहले पत्थर मारे लूछे नेजा मारे त्रीजा बेगैरत दा दे कोई को जुल्म करन दा तरीका ही नहीं आंदा रोमन वाला ए बेगैरत अक्या ते बंदे हुसैन दिया जुल्फां च हाथ पाया है या हुसैन या हुसैन हाय मेरा करबला नगरीब मौला वाह भाई वाह बस भाई बड़े वो बैठे हो बस एक वैन सुनो रोमन वाला जख्मी हो गए हुसैन कौन ऊपर मैदान घोड़ा मिन्नत ला कौन मेरे को बेड़ी मिला दुआ मंगी करो जोल जना मैं अक्सर से लाया सो जल्दी नहीं करनी मैं दो जुमले मुसीबत फलने रोमन वाला दुआ मंगी करो खुदा करे शल कोई भेर भिरा दी ये हालत न देखे खयाम दे दरमियान आ खड़े भाई जब सुचेन दे खड़े न बन्या तक केरे खैमे च बन्या पहले जद यादा हम कई खैमे जो हबीब निकलता हा कई खैमे जो अली अकबर निकलता हा ਕਿਥੋਂ ਮੁਸਲਿਮ ਆਪਣੇ ਉਸ ਜਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹਾਂ ਸੁੱਚੇ ਦੇ ਖੜੇ ਨਾ ਵੰਨਾ ਤਾਂ ਕਿਹੜੇ ਖੈਮੇ ਚ ਵੰਨਾ ਜੇ ਖੈਮੇ ਦਾ ਪਰਦਾ ਹਟਾਏ ਬੀਬੀ ਭੀਰਾ ਕੋ ਰੋਂਦਾ ਡਿੱਠੇ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਰੋਂਦਿਆ ਕਿਉਂ ਹੈ ਆ ਤੂੰ ਮੇਕੂ ਪਰ ਜਾ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਪਰ ਜਾ ਹੁਸੈਨ ਆ ਦਿਨ ਮੈਂ ਜ਼ਖਮੀ ਡਾਡਾ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਅਗਰ ਤੂੰ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਬਚਪਨੇ ਤੋਂ ਪੱਟੀਆਂ ਬੰਧਣ ਦੀ ਆਦੀ ਆ ਬਸ ਮਾ ਤੁਮੇ ਹੁਸੈਨ ਖੈਮੇ ਆਏ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਅਲਵਿਦਾ ਕੀਤਾ ਸੈਯਦ ਸੱਜਾਦ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੈ ਦਸਤਾਰ ਇਮਾਮਤ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖੀ ਜਰਾ ਬਿਮਾਰ ਡਿੱਠੇ ਨਾ ਬਾਬੇ ਕੋ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਂਟ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਆਬਰੂ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਨਾ ਰੱਤੋ ਰਾਤੇ ਨਾ ਰੋ ਕੇ ਆ ਦਿਨ ਬਾਬਾ ਜਲਦੀ ਕਰ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਗਾਜ਼ੀ ਬੁਲਾ
जल्दी कर मेरा वीर अली अकबर बोला मौला फरमाते ने सजाद केंदा पूछदे या तू रह गए या तेरा गरीब बाबा बस मत में हो एक जुमला सुनो तो दो मिनट दा वैन सुनो मेरे मौला परदादारा नो बुलाया है मेरिया धियां मेरिया बहना अल्लाह दे नाम ते अपने पुर के मजबूती नाल मत छोड़ो थक नहीं खुदा रा मैं वैन दे आ गई हां मजबूती नाल अपने पुर के पद छोड़ो मेरे मौला एक पुराना आबाद कपड़ा चाहिए फाड़ना शुरू कीते फाड़ के ना ही मैं फातिमा कुबरा ते मत्थे ते चादर दे उत्तों पट्टी बनना शुरू कीती है मेरी सैन दी आवाज आंदी बाबा के पे करें दे ओ फातिमा तेरा बुरका भी अब देना बाबा पत्थर दी केड़ी लोड़े ढा निकली मेरे इमाम दी रोक फरमेंदर बचड़ा अल्लाह न करे कई मर्द को भजना पोवे ऊंदा अमामा झड़दा है कई पर्दादार को भजना पोवे ओदी चादर झड़दी है उम्मत शामे गरीब मरहबा इबादत मुकम्मल हो जाए उस इलाके दे मातमी अज़ल जनाह दे नेड़े आएं हुण मेरे इल्म च नहीं हुसैन मौला जीन ते कीमें सवार हो रोमन वाला मेरे मौला दा घोड़ा टुर या रुक है और रोमन दा भी मुकद्दर दा गिला करे ओ छोटी औलाद आला मौला फरमेंदन घोड़ा भुखा भी है तसा भी है अल्लाह दे ना ते दसा रुकदा क्यों है ओ छोटियां धियां वाला घोड़ा बड़ी बोलिए जादे मौला मेरे पैरां दो देख या जी बजुर्गो सारे नु मुकाम दी दावत जिंदगी मौत पता कोई नहीं ओ छोटियां धियां वाला जीवे अकबर दे बाबे दिठा है क्या दे देन चार साल दी सकीना बाबे दे घोड़े दे पैर पकड़ी बैठी है रो रो के आ गया या Amen.
अलमान भाई अलमान भाई अलमान जी भाइयो जी भाइयो जी भाइयो अल्लाह तुम्हारी मुखान कबूल करे मातम करने वाले अगर जोर जरा थोड़ी अगे आ सकती है अल्लाह के नाम से थोड़ी देर अगर ले तुसा खुदा के नाम से मेरे बेटे रासो अल्लाह तुम्हारी हयात